हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A15 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जब भी अपने फ़ोन से कॉल पे बात करते हैं ना, कॉल पे बात करते समय अगर आवाज़ नहीं आ रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपके फ़ोन में जो गूगल फाइल का ये ऐप होता है ना, गूगल फाइल का ये ऐप ओपन करना है। ठीक है, आपको इस पेज में ना नीचे की साइड 3 ऑप्शन होते हैं, इसमें से आपको बीच वाले ब्राउज़ का ऑप्शन आपको टैप करना है। तो आपको इस पेज में ना ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप पे टैप करना है। आपको इस पेज में ना नीचे की साइड एक ऑप्शन मिल जाता है, ये एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक सामने 3 डॉट का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस पेज में ना ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपका एंड्रॉइड सिस्टम का ऐप इन्फो का पेज आता है, इसमें आपको नीचे की साइड स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। ठीक है, अगला काम ये करना है, देखिए आपके मोबाइल फोन के ऊपर की साइड में ना एक एक ना स्पीकर होता है, जहाँ पे आप कान पे फ़ोन को कान पे लगाते हैं ना, तो वहाँ पे एक स्पीकर होता है ऊपर की साइड में मोबाइल फ़ोन में, उसे आपको हल्के हाथों से साफ़ कर लेना है। ठीक है ना? होता क्या है ना, उसमें थोड़ी बहुत धूल-मिट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण जो है ना आवाज़ नहीं आती है। ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उँगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमैटिक स्विच ऑफ होके ऑटोमैटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन आएगा, इसे टैप करना है। आपको इस पेज में डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या फिर डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। ठीक है ना? अब देखिए यहाँ पे अगला काम करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है फोन को रीसेट। ठीक है, तो मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा, फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो रीसेट हो जाएगा और आपकी फोन से जो आवाज नहीं आ रही है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी है और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है।